अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल जाहिद संस्कारी सिंह। तो आज इस गाड़ी का हम काम करने जा रहे हैं, वो है जी रेंज रोवर। आज इस गाड़ी का हम बनाएंगे रेडिएटर श्राउड। जैसे कि आपको पता है इन गाड़ियों के रेडिएटर श्राउड मार्केट से नहीं मिलते, तो हम इससे हैंडमेड से बनाएंगे स्टेप बाय स्टेप। चलिए आपको दिखाते हैं जी। तो रेडिएटर श्राउड लगने के बाद आप रिजल्ट देख सकते हैं। जी नाजरीन, तो सबसे पहले हम लेंगे इस गाड़ी की शील्ड का साइज़। आप देख सकते हैं जिस साइज़ लिया जा रहा है, और जैसे कि हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि विदाउट साइज़ हम इस गाड़ी की शील्ड नहीं बना सकते, तो इसका साइज़ लेना बहुत ज़रूरी है। आप देख सकते हैं कितनी बारीकी के साथ साइज़ लिया जा रहा है, और इस जगह पर हम शील्ड फिट करेंगे। जी नाजरीन, तो शील्ड बनाने का अमल जारी, आपको दिखाते हैं स्टेप बाय स्टेप। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. जी नाजरीन, तो फाइनली हमारी रेडिएटर शील्ड रेडी है। आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरती से हमने इसको फिट किया। जी नाजरीन, तो फाइनली शील्ड लगने के बाद आपने इसका रिज़ल्ट देखा। हमारे यहाँ हर किस्म की गाड़ी की रेडिएटर शील्ड का काम तसल्ली बख्श किया जाता है। आप हमारे दिए गए नंबर्स पर रब्ता भी कर सकते हैं। शुक्रिया।